नमस्कार मैं शांतनु देबनात और मैं ये मेरा पोईट्री स्टार्ट करना हूँ कि ये बात है उसके जाने के बाद है कि तेरे जाने के बाद प्यार करना सीख लिया तू रोती रही उसको महसूस करना सीख लिया तेरे जाने के बाद प्यार करना सीख लिया तू रोती रही उसको महसूस करना सीख लिया पता नहीं अब कौन कमबग दस्तक दे रही है इस दिल पे पता नहीं अब कौन कमबग दस्तक दे रही है इस दिल पे जब तर्वाजा खुला फिर तेरी यादों ने घर बसा लिया उन यादों को देख कर ख्यालात कुछ इसकदर आए कि मेरे महबत के खाते पर तेरा नाम लिखता जाओंगा तो दूर से रोती रहेगी पर तेरी आसू होटों से पी ना पाओंगा मेरे महबत के खाते पर तेरा नाम लिखता जाओंगा तो दूर से रोती रहेगी पर तेरी आसू होटों से पी ना पाओंगा तेरे आसू उसे लिप्टे हुए हाथ किसी और के होंगे तेरे आसू उसे लिप्टे हुए हाथ किसी और के होंगे पर अंदर से दिलासा मैं ही दिलाओंगा और दिलासा तो दिलाना चाहता हूं तेरे आखों के सामने उन जुल्फों को बड़े प्यार से सवार लेना चाहता हूं तु जब हस्ती रहेगी अपने आखों से तेरी होटों को चूम लेना चाहता हूं कि तेरे आखों के सामने उन जुल्फों को बड़े प्यार से सवार लेना चाहता हूं तो जो भस्ती रहेगी तेरी होटों को अपनी आखों से चूम लेना चाहता हूं पता नहीं कैसा दर्ध है इस इश्क में तू पास नहीं फिर भी तेरी यादों को तक्या बना कर सो लेता हूँ फिर भी जरा सी बात है दिल में कि अगर अचानक से कभी चलते चलते किसी गली के मूर पे मिलो तूं तो नजर मत फेर ला किसी जमाने पे जिस चैरे के पीछे मरते थे जरा प्यार से उसके लिए थोड़ा सा मुस्कुरा देना कि कभी चलते चलते किसी गली के मूर पे मिलो तूं तो नजर मत फेर ला किसी जमाने पे जिस चेहरे के पीछे मरते थे जरा प्यार से उसके लिए थोड़ा सा मुस्कुरा देना अगर मेरा चेहरा खिलता हुआ नजर आए तो आखों से आखें मत मिलाना बस सर छुका के फिर से मुस्कुरा देना